की बड़ी खबर से दिल्ली से खबर है। दिल दहला देने वाली वारदात सामने आई है, जहां दिल्ली के ईस्ट ऑफ कैलाश में कत्ल किया गया है लड़की का गला घोंटकर। मरने वाली के वालिद आईआरएस अफसर हैं। पुराने नौकर पर कत्ल का इल्जाम है। इसके साथ ही मुलजिम की तलाश में पुलिस जुट गई है। राजस्थान का रहने वाला बताया जा रहा है नौकर। वाज़ेह है कि कुछ महीने पहले उसको जॉब से निकाला गया था। किसी तार से गला घोंटा गया है। पुलिस की तफ्तीश में अब तक ही सामने आया है। कत्ल से पहले रेप किए जाने का भी शक जाहिर किया जा रहा है। राजधानी दिल्ली से ये बड़ी खबर, दिल दहला देने वाली खबर, जहां ईस्ट ऑफ कैलाश में लड़की का कत्ल किया गया और यह कत्ल नौकर के जरिए किया गया है। इल्जाम लग रहे हैं कि कत्ल से पहले रेप का भी शक जाहिर किया जा रहा है। पहले ही नौकरी से निकाल दिया गया था नौकर को और पुलिस जांच कर रही है। नौकर की तलाश की जा रही है। राजस्थान का रहने वाला बताया जा रहा है नौकर। राजधानी दिल्ली में यह खौफनाक वारदात सामने आई, जहां एक लड़की का कत्ल किया गया है गला घोंटकर और इल्जाम नौकर के ऊपर लगे हैं।